हे फ्रेंड्स, वेलकम। ये है हमारा बोल्ट एंड ये है इसका स्क्विकिंग टॉय। सो देखते हैं इसका रिएक्शन। ओए ओए हाँ चाहिए, लो लो ले लो। ये क्या कर रहे हो आप? हाँ, डर गया ये तो भाई। पहले खेल रहा है फिर डर रहा है। क्या हो गया? ये लो, ऐसे डरा थोड़ी जाता। इधर आओ। क्या हो क्या गया तुम्हें? गाइस, ये तो इस टॉय से डर रहा है। बोल्ट, आप डर रही हो? इससे खेलते हैं बेटा, डरते थोड़ी हैं। आप तो रोने लगे। तो मेरा ये जो स्क्विकिंग टॉय है ये बोल्ट को नहीं पसंद आया। बोल्ट इससे बहुत ज़्यादा डर रहा है, तभी ऐसे उछल रहा है। अरे मेरा बच्चा, इधर तो आओ। दीदी नहीं डराएगी, दीदी नहीं डराएगी। इधर आओ, कम है। दीदी नहीं डराएगी बेटा, कम है। तो ये देखिए बोल्ट का रिएक्शन इस टॉय की वॉइस सुनने के बाद दौड़े जा रहा है। फिर बजाऊं, फिर बजाऊं, फिर बजाऊं। वेरी फनी। ये लो, आप ले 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 लो। फिर दीदी नहीं बजाएगी। गुड बॉय, गुड बॉय, फाइनली ले लिया। दैट्स नाइस, दैट्स नाइस, दैट्स लाइक अ क्यूट बॉय। ओहो, सो स्वीट, सो स्वीट you are so sweet, well done. Now he's playing with it. Very nice, very nice. Good boy, good boy. ले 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 ले। ये कर क्या रहा है? ये कर क्या रहा है? दौड़े जा रहा है बस। कर क्या रहे हो भाई? डर गए हो, खुश हो, क्या कर रहे हो? गाइस, आपको क्या लग रहा है? इसको क्या हो गया है? ये क्यों इतना उछल रहा है? क्यों इतना उछल रहा है मेरा बोल्टू? बोल्टू क्यों इतना उछल रहा है? क्यों इतना उधम मचा रहा है अब? चलो बोल्ट, बाय, हैव अ गुड डे, टेक केयर गुड्डू। उछलते रहो आप। Hey friends, if you like, don't forget to thumbs up and share this in your group.